देखो दोस्तों, सारे के सारे इंतजार कर सकते हैं इसको। देखो ये इधर इधर जाएगा तो लड़ाई करेगा। देखना, चलो हम ये लोग को प्लेट देते हैं और फिर खाना देंगे। एक गोली है, गोली मक्खी पकड़ने में लगता रहता है। हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे, उम्मीद करते हो अच्छा होगा। दोस्तों हम आ गए डॉग को खाना देने, और प्लीज़ हमारे वीडियो को पूरा देखा करो, क्योंकि हमारे वीडियो में ना व्यूज़ नहीं आते हैं, बस ऐसे 30 35 40 आते हैं, इससे ज़्यादा आ ही नहीं पा रहे। कि आप लोग भी मुझे सपोर्ट करो प्लीज़। और देखो ये बेजुबान और सारे इंतज़ार करते रहते हैं डेली के। तो देखो एक दीवार पे पिक्चर है, एक यहाँ बैठा है, ये वहाँ है। देखो सारे के सारे इंतज़ार करते रहते हैं। चलो हम खाना लाए हैं और खाने दे रहा हूँ। देखो खाना लाया, हम कैसे कैसे करके लाते हैं खाना, बहुत वजन हो जाते हैं, तभी क्या करे बेजुबानों के लिए ना लाना पड़ता है। तो आप लोग भी देखा करो, बेजुबानों को तो दे दिया करो खाना, क्योंकि ये तो बेजुबान है, ना बोल पाते हैं ना कुछ, तो हेल्प कर दिया करो प्लीज़। चलो हम खाना देते हैं। चलो आजा रानी, आजो लड्डू। चलो हम खाना देते हैं। देखो हम खाना भी लाए हैं। देखो चिकन, ये लोग जब तक चिकन नहीं दूंगा तब तक खाते ही नहीं। आज लेग पीस भी लाए हैं इसके साथ। चलो स्टार्ट करो, अपनी अपनी खाओ, स्टार्ट करो। इसको देखो, दूंगा और कुछ तुझे भी दूंगा। पिंकी पिंकी आजा, गोल्डी आजा, कम कम गोल्डी। पिंकी कम, पिंकी पिंकी कम, कम पिंकी, पिंकी। आज पता नहीं पिंकी क्या हुआ, ही नहीं रहे। ले पिंकी, ले पिंकी, पिंकी ले पिंकी। आज पता नहीं लड़ने के मूड में, खाने के मूड में नहीं। चलो हम उसको देते। ये खाओ भी आ गया, आजा खाओ, आजा खाओ, खाओ ले, आजा। ये देखो, ये लोग लड़ने के पीछे पड़ी रहते, पता नहीं। आज ये बाहर है ना, इसलिए। चलो ये सबको तो दे दिए खाना। ये सारे को तो दे दिए खाना। देखो कितना सारा डॉग है। आप लोगों को कैसे लगते वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और देखो हम इतना सारा डॉग को खाना देते, अभी इसमें से 4 डॉग नहीं खाए, 3, 2 इधर है, एक इधर, एक इसमें।
आप लोग कैसे लगते हैं हमारे वीडियो ज़रूर बताना कमेंट